गिलहरी ने मेरे रेन लिली के प्लांट्स ही खा लिए। तो अगर आपको याद होगा, मैंने लास्ट ईयर ये येलो रेन लिली के सीड्स ग्रो किए थे। मैंने सीड्स को एक लूज वेल ड्रेनिंग सॉइल में सो किया था। कुछ दिन में सीड्स जर्मिनेट हो जाते हैं और अच्छे से मेरे प्लांट्स ग्रो भी हो रहे थे, लेकिन गिलहरी ने मेरे प्लांट्स को खा लिया और पॉट को नीचे गिरा दिया, जिससे वो टूट गया था। तो अभी स्प्रिंग है तो मैंने सोचा इनको ट्रांसप्लांट कर देता हूँ। मैंने इनको इस पॉट में ट्रांसप्लांट किया है जिसमें वेल ड्रेनिंग सॉइल और थोड़ा वर्मी कंपोस्ट ऐड किया है। ये फुल सन में अच्छे से ग्रो होते हैं और अब हम वेट करेंगे मानसून का फ्लावर्स के लिए। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। ऐसे और गार्डनिंग कंटेंट के लिए पेज को फॉलो कर लेना। कमेंट करके बताना आपने कभी सीड से रेन लिली ग्रो की है। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग। हैप्पी गार्डनिंग।